सोचो अगर किसी का दिमाग ही न हो तो क्या वो जिंदा रह सकता है। लेकिन नेचर में कुछ ऐसे जानवर हैं जो बिना दिमाग के भी एकदम परफेक्टली काम करते हैं। जैसे जेलीफिश, न दिमाग न दिल, सिर्फ नर्व्स का नेटवर्क, और फिर भी जिंदा रहती है। अगला जीव है सी क्यूकम्बर, एक अजीब सा समुद्री जानवर जिसका कोई दिमाग नहीं होता, फिर भी डाइजेशन, मूवमेंट सब कुछ करता है। और फिर आता है स्टारफिश, इस जानवर का भी कोई ब्रेन नहीं होता, लेकिन फिर भी ये लाइट और टच को महसूस करता है। साइंस के मुताबिक इनका पूरा सिस्टम एक ऑटोमेटिक मशीन की तरह काम करता है। और सबसे हैरानी की बात, इनमें से कुछ तो खुद को रीजनरेट भी कर सकते हैं। तो अगली बार जब किसी से कहना हो कि तुम्हारा दिमाग कहाँ है, तो याद रखना बिना दिमाग वाले भी जिंदा है। नेचर का हर जानवर एक चमत्कार है। ऐसे ही और अमेजिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को जरूर फॉलो करो।